एक बार की बात है, एक शांत पहाड़ी गांव में एक सुंदर सी बिल्ली रहती थी, मोती। मोती का फर बिल्कुल चांदी की तरह चमकता था और उसकी आंखें नीले आकाश जैसी नीली थी। पर वह कोई साधारण बिल्ली नहीं थी। वो बोल सकती थी, मगर केवल अपने बच्चों से। मोती के 3 बच्चे थे। एक झुनझुन सबसे बुद्धिमान, 2 टिक्की सबसे नटखट, 3 निम्मी सबसे डरपोक लेकिन दिल की बहुत साफ। एक दिन निम्मी को मंदिर की दीवार में एक पुरानी किताब मिली। किताब के अंदर एक नक्शा था, जिस पर लिखा था, नीली गुफा तक पहुंचो, जहां सच और बहादुरी से ही रास्ता खुलता है। मोती ने किताब को देखकर कहा, ये एक जादुई गुफा है, जो केवल सच्चे दिल वालों को अंदर आने देती है। पर वहां तक पहुंचना आसान नहीं है। झुनझुन और टिक्की एकदम तैयार हो गए, लेकिन निम्मी डर गई। वो बोली, अगर वहां भूत हुआ तो? मोती ने प्यार से कहा, डर को जीतना ही असली जादू है, निम्मी। रास्ते में उन्हें कई मुश्किलें आईं। एक गहरी नदी पार करनी थी, जिसमें मगरमच्छ था। एक पहाड़ी पर चढ़ना था, जहां तेज हवा चल रही थी, और एक अंधेरी गुफा में जाना था, जहां चमगादड़ उड़ रहे थे। लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। निम्मी ने भी हिम्मत जुटाई और अपनी बहन भाई की मदद की। झुनझुन ने पुल बांधने का तरीका सोचा, टिक्की ने मजाक से सबका डर भगाया, और निम्मी ने अंधेरे में सबको रास्ता दिखाया। आखिरकार वे नीली गुफा तक पहुंच गए। लेकिन दरवाजा अपने आप नहीं खुला। वहां एक चमकती रेखा पर लिखा था, सिर्फ वही अंदर आ सकता है, जिसने डर, लालच और गुस्से को जीत लिया हो। तीनों ने आंखें बंद की और खुद से सवाल किया, क्या मैं डर के बिना चल पाया? क्या मैंने किसी को चोट तो नहीं पहुंचाई? क्या मैं अपने दिल की सुन रहा हूं? दरवाजा धीरे धीरे खुला और वे अंदर पहुंचे। गुफा के अंदर एक जादुई पेड़ था। उस पेड़ के नीचे एक नीला पत्थर था, जिसे छूते ही निम्मी की आंखों में चमक आ गई। उसे एक आवाज सुनाई दी, तुमने अपने डर को हराया है। अब तुम सब मिलकर दुनिया में अच्छाई फैला सकते हो। उन्हें एक सुनहरी घंटी मिली, जिसे बजाने से कभी भी मदद मिल सकती थी, चाहे इंसान की जरूरत हो या जानवर की। जब वे वापस गांव आए, मोती माँ गर्व से मुस्कुराई। अब उसका डरपोक बच्चा सबसे बहादुर बन चुका था। गांव में सब जानवर और इंसानी बच्चे उनके दोस्त बन गए। मोती और उसके बच्चे अब बच्चों को साहस, दोस्ती और अच्छाई की कहानियां सुनाते थे। प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, शेयर।